Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. We are studying the upper chamber of the USA Parliament, which is known as Senate. The Parliament of USA is known as Congress. It has two chambers. It's a bicameral legislature. The lower chamber is the House of Representatives, jiska video main already upload kar chuki hu. And the upper chamber is Senate. And you have to remember that Senate is the only upper chamber of the world which is more powerful than the lower chamber. Apportionment of seats in Senate, there are a total of 100 members in Senate. Each state sends its two members to Senate. There are 50 states in America. So, har state do members bhejti hai Senate ke andar. Senate ke andar sabhi states ka equal representation. No matter state ka size kya hai or what the population is, every state is equally represented in Senate. This thing is highly criticized kyunki jo states hai which contribute more to the GDP of the country, they claim that we should be given more seats or more value in the upper chamber, which is more powerful in the country. But still, there is equal representation of every state in Senate. Election by the legislations of all states. सभी state के अंदर state legislature होता है. सभी states अपने state legislature में vote करते हैं और फिर senators का election होता है. ऐसा constitution makers ने बोला था, लेकिन अब जो है लोग directly senate के members के लिए vote करते हैं. पहले सिर्फ state legislature के members करते थे, अब सब लोग वोट करते हैं. हमने किया था ना कि सब लोग एक ही दिन जाकर स्टेट के कैपिटल के अंदर वोट्स डालते हैं अपने. देन इज द क्वालिफिकेशन टू बी अ मेंबर ऑफ सेनेट, अ सिटीजन ऑफ 9 or more years स्टैंडिंग. मतलब एक इंसान जो कॉन्टेस्ट कर रहा है इलेक्शन, वो पिछले 9 साल से यूएसए में रह रहा हो. एंड ही शुड बी एटलीस्ट 30 years ऑफ एज, और जिस स्टेट से वो कंटेस्ट कर रहा है उसी का इनहैबिटेंट हो. ठीक है, अगर वो न्यूयॉर्क से कंटेस्ट कर रहा है तो वो न्यूयॉर्क में ही रहता हो. ऐसा नहीं है कि वो कहीं और रहेगा और न्यूयॉर्क से कंटेस्ट करेगा. देन कम्स द टर्म ऑफ द मेंबर्स, दे आर इलेक्टेड फॉर अ टर्म ऑफ 6 years. हमने देखा था कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, वो लोग सिर्फ 2 साल के लिए इलेक्ट होते हैं, तो उनके पास में काम करने के लिए बहुत कम टाइम होता है, बिकॉज दे आर कॉन्टिन्यूसली वरीड अबाउट देयर इलेक्शन इन द नेक्स्ट टर्म. तो वो लोग इतना काम नहीं कर सकते हैं. दैट इज वाई सेनेट जो है वो मोस्टली वर्क हैंडल करता है कंट्री का. इसका टर्म ही 6 years का है. 1/3 मेंबर्स हर 2 साल में सेनेट के रिटायर हो जाते हैं, और इस तरीके से रिटायर होते हैं कि कोई भी एक स्टेट सेम ईयर के अंदर दोनों मेंबर्स नहीं भेजेगा. मतलब जो 1/3 रिटायर हुए तो 1/3 नए भी तो आएंगे, तो हर स्टेट अलग अलग स्टेट सिर्फ एक मेंबर भेजते हैं 1 साल में. कभी ऐसा नहीं होगा कि सेम ईयर के अंदर एक सिंगल स्टेट ने 2 मेंबर्स अपने भेजे हों सेनेट में. देन कम्स द सेशंस, बिकॉज इट इज द मोर पावरफुल हाउस ऑफ द कंट्री, सो इट हैज रेगुलर सेशंस एवरी ईयर. द प्रिजाइडिंग ऑफिसर ऑफ सेनेट इज वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री. Present Vice President of USA is Mark Pence. They also have a President of their own, जो वो अपने आप से ही अपने members में से ही किसी एक को elect करते हैं senators. एक Vice President तो उनका presiding officer होता ही है, उसके अलावा they also have a President. Then comes Senate as a legislative body. इसके 3 functions हैं: coordinate powers, control our powers, and power to amend the constitution. We will study each power and each function of Senate in detail, because Senate is the most important topic of the Constitution of USA. So the coordinate powers. First of all, Senate is not a subordinate branch. It is a coordinate branch. ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ मिलकर काम करती है, उससे सबॉर्डिनेट नहीं है. सारी पावर्स इसकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास जितनी है उतनी इसके पास है. ज्यादा जरूर है पर कम नहीं है. अगर कोई भी ऑर्डिनरी बिल है वो किसी भी हाउस में ऑरिजिनेट हो सकता है, लेट इट बी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट. बट यस, द मनी बिल,
it can only be originated in the House of Representatives. Although Senate उसके अंदर amendments कर सकता है, बहुत सारे amendments. In fact, sometimes Senate change the bill altogether. वो इतने amendments कर देते हैं कि वो bill ही पूरा बदल जाता है. लेकिन originate वो सिर्फ House of Representatives में होगा. जैसे हमारे यहाँ होता है कि लोकसभा में money bill originate होगा, राज्यसभा में नहीं हो सकता. और देखो, दोनों हाउस में से किसी भी एक हाउस ने कोई ऑर्डिनरी बिल स्टार्ट कर दिया, तो अगर बिल में किसी भी तरह का कोई डिस्प्यूट होता है तो फिर एक कॉन्फ्रेंस कमिटी बनाई जाती है जो डिसाइड करती है कि इस बिल का क्या करना है. उसमें कुछ अमेंडमेंट्स करके दोनों हाउसेस पास कर देते हैं. जो भी डिसीजन लेना होगा वो फिर एक कॉन्फ्रेंस कमिटी बनाएंगे और वो लेंगे. Then comes the power to amend the constitution. दोनों houses के पास में equal powers हैं. दोनों में से कोई भी amendment propose कर सकता है और उसके बाद में उस amendment को 2/3 majority से pass करना necessary है. फिर वो further states के पास में जाएगी और फिर वो pass करेंगे. Control over powers. Senate के पास में executive power है money bill के मामले में. Originate तो however वो नहीं कर सकती है, but still Senate can amend it. और अगर एक money bill को law बनाना है, country में लाना है, implement करना है, तो Senate का approval बहुत जरूरी है. The approval of Senate is required for the enactment of a money bill. तो यहाँ पे भी Senate का कहीं ना कहीं power तो है ही. तो हम कह सकते हैं that Senate is a coordinate branch of government and not a subordinate branch. Then comes special powers of Senate. देखो, मैंने आपको बताया था that Senate is more powerful than House of Representatives. This is because Senate के कुछ special powers भी हैं. There are 5 special powers of Senate: appointment investigation committee, confirmation of appointments, declaring war, approval of treaties and to try impeachment. देखो, आप थोड़ा सा ध्यान से समझ के पढ़ोगे तो आपको सेनेट बहुत इजी लगेगा, बिकॉज ये सब वही चीजें हैं जो हमने अब तक पढ़ी हैं. प्रेसिडेंट में हमने पढ़ा था ना कि प्रेसिडेंट अगर कोई भी अपॉइंटमेंट कर रहा है तो सेनेट उस अपॉइंटमेंट को कंफर्म करेगी या रेटिफाई करेगी. तो यहाँ पे स्पेशल पावर्स में वही है, बिकॉज ये पावर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के पास नहीं है, सिर्फ सेनेट के पास. एक्सक्लूसिवली सेनेट हैज दिस पावर्स, इसीलिए हम इन्हें स्पेशल पावर्स बोलते हैं सेनेट की. देखो, कन्फर्मेशन ऑफ अपॉइंटमेंट, प्रेसिडेंट सारे अपॉइंटमेंट्स करता है. जो भी सीनियर लेवल के अपॉइंटमेंट्स होंगे उन सब के अंदर सेनेट का कंसेंट रिक्वायर्ड है. सेनेट क्या करता है, जो भी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट ने भेजे उन नॉमिनेशंस को अप्रोप्रिएट कमिटीज के पास में भेज देगा. फिर कमिटी उसके बारे में डेटा कलेक्ट करेगी, एक रिपोर्ट बनाएगी और सेनेट को भेजेगी. तो फिर सेनेट सोचेगा कि ठीक है, इन्होंने रिपोर्ट के अंदर अगर पॉजिटिव लिखा है तो फिर वो उस चीज को कंफर्म कर देगा, अदरवाइज फिर वो जो भी अपॉइंटमेंट है उसे डिक्लाइन भी कर सकता है. बट अगेन, देयर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ सेनेटोरियल कर्टसी. वी हैव रेड अबाउट दिस कॉन्सेप्ट. सेनेटोरियल कर्टसी क्या है, कि सेनेटर्स नहीं जाते हैं अगेंस्ट जो प्रेसिडेंट ने बोल दिया कि मैं इसे अपॉइंट कर रहा हूँ, तो वो मान लेते हैं कि ठीक है, आपने बोल दिया, वी अग्री टू इट. अदरवाइज जो कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोसीजर बताया है वो यही है कि सेनेट के पास में जाएंगे नॉमिनेशंस कि प्रेसिडेंट इन सबको अपॉइंट करना चाहता है, फिर वो सभी की कमिटीज के पास में भेजेगा जो जिस कमिटी से रिलेटेड अपॉइंटमेंट होगा. कमिटी उसके बारे में पूरा रिसर्च करेगी, रिपोर्ट बनाएगी और फिर वो सेनेट को भेजेगी. देन सेनेट विल टेक द डिसीजन अकॉर्डिंगली. देन कम्स अप्रूवल ऑफ ट्रीटीज. हमने ये भी देखा था कि इस तरीके से सेनेटर्स मेक अ चेक ऑन द पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट, क्योंकि प्रेसिडेंट के पास में ये पावर है दैट ही कैन मेक फॉरेन ट्रीटीज. तो उस ट्रीटी को रेटिफाई करने का काम सेनेटर्स के पास में है. अगर वो 2/3 मेजॉरिटी से रेटिफाई कर देंगे, देन द ट्रीटी विल बी अप्रूव्ड. सेनेटर्स क्या करते हैं, फॉरेन अफेयर्स कमिटी के पास में भेजते हैं कि प्रेसिडेंट इस कंट्री के साथ में ये ट्रीटी करना चाह रहा है. कमिटी फिर उसके बारे में पूरा डिटेल्ड पढ़ती है, सोचती है. पब्लिक अगर हियरिंग की जरूरत है तो पब्लिक मीटिंग्स करती है. कहीं से कोई ऑब्जेक्शन आ रहा हो किसी भी सोर्स से कि नहीं, आपको ये नहीं करना चाहिए, कंट्री के अगेंस्ट हो जाएगा, तो वो सारी चीजें कमिटी जो है
सब कुछ सोचती है समझती है, फिर अपना रिपोर्ट बनाकर सीनेट को देती है। सीनेट उस रिपोर्ट को डिस्कस करता है, वोटिंग होती है, फिर लास्ट में एक डिसीजन लेता है। देन कम्स डिक्लेयरिंग वॉर। सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, इन दोनों के पास में इक्वल पावर है वॉर डिक्लेयर करने के लिए। प्रेसिडेंट के पास में ये पावर नहीं है। इफ द प्रेसिडेंट वांट्स कि मुझे वॉर डिक्लेयर करना है तो वो नहीं कर सकता। दिस इज द पावर ऑफ एक्सक्लूसिवली ऑफ कांग्रेस, सिर्फ कांग्रेस ये कर सकती है, या तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स या सीनेट। बट प्रेसिडेंट उनको कंपेल कर सकता है कि आप ये कर दो, ये बहुत जरूरी है, तो फिर वो वॉर डिक्लेयर करते हैं। अच्छा, वॉर तो डिक्लेयर हो गया, अब वॉर को खत्म भी तो करना है। सो दिस पावर इज गिवन टू प्रेसिडेंट बाय सुप्रीम कोर्ट। हमने पढ़ा था डॉक्ट्राइन ऑफ एम्प्लाइड पावर्स के बारे में, तो इसी डॉक्ट्राइन के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने प्रेसिडेंट को ये बोला था दैट यू कैन कॉल अप अ वॉर। वॉर खत्म करने का राइट आपके पास होगा, बट डिक्लेयर करने का पावर जो है वो सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास। अपॉइंटमेंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन कमिटी। सेनेट के पास में ये पावर है कि वो इन्वेस्टिगेशन कमिटी अपॉइंट करे और गवर्नमेंट के किसी भी डिपार्टमेंट में इन्वेस्टिगेट कर सकता है वो। अगर उसे लग रहा है कि ये डिपार्टमेंट बहुत करप्ट हो गया है या इज नॉट वर्किंग एफिशिएंटली, जितना काम करना चाहिए वो नहीं हो रहा है, कुछ भी उसे प्रॉब्लम लगे, सो द सेनेट हैज द पावर टू प्रॉब इनटू द वर्किंग ऑफ गवर्नमेंट ऑफिस। वो उन डिपार्टमेंट्स में जाके इन्वेस्टिगेट कर सकता है। टू ट्राई इम्पीचमेंट, हमने पढ़ा था कि जब भी प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट का जज कोई भी इम्पीच हो रहा है, किसी को इम्पीच करना है, तो इसके लिए सेनेट विल एक्ट एज द सोल कोर्ट ऑफ द कंट्री। सभी इम्पीचमेंट सेनेट के सामने हैंडल किए जाएंगे। हाउएवर, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के पास में ये पावर है कि वो इनके अगेंस्ट चार्जेस फ्रेम कर, ठीक है, अगर उन्हें लग रहा है दैट प्रेसिडेंट इज incapacitated to hold the office, तो House of Representatives charges frame करेंगे, Senate के पास में बात जाएगी, तो Senate as a court act करेगा वहाँ पे और decide करेगा कि इसको impeach करना है या नहीं। These were about the powers of Senate and the apportionment of seats in Senate. I hope this much is clear to you. If you like the video, please press the like button. Also subscribe my channel. सो दैट आपको इसी सीरीज के और इसी तरह के आगे भी वीडियोस मिलते रहें। थैंक यू।